नाज़रीन, दरियाए सतलुज में पानी बढ़ गया और ऊंचे दर्जे का सैलाब अख्तियार कर गया और इस पानी ने कई बस्तियों को उजाड़ कर रख दिया है। नाज़रीन, वहाँ के इलाका मकीन अपना सामान उठाकर कहीं दूर जा रहे हैं, अपनी जान बचाने के लिए अपने ही इलाके को छोड़कर चले गए हैं। नाज़रीन, बताते चलें कि कई बंद भी टूट चुके हैं और लोग अपनी बस्तियों को बचाने की खातिर बहुत कोशिशें कर रहे हैं। नाज़रीन, दरियाए सतलुज में बताते चलें कि पानी इस वक्त ऊंचे दर्जे का हो चुका है, ऊंचे दर्जे का सैलाब अख्तियार कर चुका है। नाज़रीन, इस वक्त कई और बांध टूटने का भी खतरा है। नाज़रीन, अल्लाह हमारा निगहबान हो।